क्या आपने कभी ये सोचा है कि अमेरिकन ट्रक्स की नाक इतनी लंबी क्यों होती है, जबकि इंडियन ट्रक्स तो बिल्कुल फ्लैट और बॉक्सी दिखते हैं। ये सिर्फ डिजाइन या लुक की बात नहीं है, बल्कि दो अलग अलग तरह की सड़कों पर जीने का तरीका है। इंडिया में सड़कें अक्सर पतली होती हैं, मोड़ काफी तेज और बहुत छोटे होते हैं और चलने के लिए जगह भी कम होती है। इसी वजह से यहाँ ज्यादातर ट्रक्स कैब और डिजाइन के होते हैं, जहाँ ड्राइवर सीधे पहियों के ऊपर बैठता है ताकि उसे सड़क का हर कोना दिखाई दे। इतना ही नहीं, यहाँ कानून भी कहता है कि ट्रक की कुल लंबाई लगभग 16.5 मीटर से ज्यादा नहीं हो सकती। इसलिए कैबिन जितना छोटा होगा, ट्रेलर के लिए उतनी जगह ज्यादा बचती है। लेकिन अमेरिका में बिल्कुल उल्टा है, वहाँ हाईवेज बहुत चौड़ी और लंबी होती हैं, जहाँ जगह की कोई खास कमी नहीं होती। इसीलिए ट्रक्स में लंबा हुड रखा जाता है, जिससे इंजन तक आसानी से पहुँचा जा सके और दुर्घटना के समय ड्राइवर को ज्यादा सुरक्षा मिलती है। और सबसे जरूरी बात, उस लंबे हिस्से की वजह से ड्राइवर के लिए बड़ा और आरामदायक कैबिन बनाने की जगह मिलती है।